सरोवर के बस्सी घाट पर एक यात्री की डूबने से मौत हो गई। स्थानीय तीर्थ पुरोहित सिविल डिफेंस के कार्यकर्ताओं ने आधे घंटे कड़ी मेहनत के बाद मृतक के शव को बाहर निकाला। यात्री हरिद्वार से अपने रिश्तेदारों की अस्थियां लेकर परिजनों के साथ भीलवाड़ा के आसिंद का शांतिलाल शर्मा बताया जा रहा है। जी पुष्कर सरोवर पर अस्थि विसर्जन करने के लिए भीलवाड़ा के पास एक गांव से एक परिवार पुष्कर पहुंचे और स्नान करने के दौरान परिवार के एक सदस्य द्वारा गहरे पानी में चले जाने से उसकी डूबकर मृत्यु हो गई। बार बार तीर्थ पुरोहितों की समझाइश के बावजूद इस युवक ने उनकी बातें दरकिनार की और गहरे पानी में चला गया और गहरे पानी में जाने के कारण व्यक्ति डूब गया, जिसकी सूचना तीर्थ पुरोहितों द्वारा पुष्कर पुलिस मित्र टीम को दी गई। सूचना पर तुरंत पुलिस मित्र टीम से गोताखोर पुष्कर सरोवर पर पहुंचे और करीब 30 मिनट की कोशिश के बाद मृतक का शरीर सामरा शर्मा पुलिस मित्र द्वारा ढूंढकर निकाला गया। शव को निकालने के दौरान पुष्कर की गोताखोर टीम से राहुल पाराशर, साथ ही नगर पालिका की टीम के साथियों का भी सहयोग रहा। धन्यवाद। के कलाकारों द्वारा हेमू कालानी के जीवन की कथा पर सांस्कृतिक कार्यक्रम जवाहर रंगमंच में आयोजित, जिसमें समस्त सिंधी समाज एवं अजमेर के विधायक वासुदेव नानी मौजूद रहे। निमानी वेनती है कि जीअं जलाद तव्हांखे चयो आहे कि इहा कथा आहिनि जेके हेमू कालानी जी भाॼाई आहे, त उन पोइ हिकु रंगीन सफ़र आहे जेको असांजे सिंधी सभ्यता जो आहे। सिंध तो मुझे उम्मीद है कि अज जे ॿिए धमाके लाइ दिल में तवाजी हर गाल रहती, दिल में कालानी जिसके शहादत 21 जनवरी को हुई और 23 मार्च को जन्मदिन है और इस साल हम उनका जन्म शताब्दी वर्ष मना रहे हैं। उसके तहत आज सिंधी संगीत समिति पारा के द्वारा उनका एक अच्छा सुंदर नाटक का चित्रण हुआ। वास्तव में उसमें किस प्रकार से एक बालक ने देश की आज़ादी के लिए बचपन से ही माँ बाप से संस्कार लेते हुए अपने जीवन को बलिदान कर दिया, ऐसा जिन्होंने अंग्रेज़ों के छक्के छुड़ाए और उस समय स्वतंत्रता आंदोलन को एक नई ऊर्जा दी और चलती हुई ट्रेन की फिश प्लेट उड़ाने में किया। उनको फांसी की सज़ा हुई, फिर भी अंत तक अपने इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाते रहे। ऐसे अमर शहीद हेमू कालानी, जिसको हम सब लोग नमन करते हैं, उनका नाटक का विमोचन हुआ और अब एक सिंधी सभ्यता पर एक नाटक का विमोचन हो रहा है। मैं समझता हूँ इससे सिंधी सभ्यता, सिंधु नदी, सिंधु संत, जिनके आज महान गाथा नई पीढ़ी को जानकारी की आवश्यकता है, इससे निश्चित रूप से नई पीढ़ी को एक नई ऊर्जा मिलेगी, नया उनमें संचार होगा, देशभक्ति का भाव जागृत होगा, जो आज के समय में अति आवश्यक है। सिंधी समाज के नवयुवकों में इस प्रकार की प्रेरणा जो मिलेगी, मैं समझता हूँ इसके लिए सिंधी संगीत समिति को मैं अपनी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ। मृत्यु दोष और घर में भूत का साया बताकर दिल्ली के एक तांत्रिक ने एक परिवार की बेटी को फंसाया। माँ बाप की मौत का डर दिखाकर बार बार परिवार की बेटी के साथ दुष्कर्म किया। घर वाले बाहर जाकर जाप करते रहे, इसके बाद भी वह दुष्कर्म करता रहा। युवती ने घर से भागकर 19 मार्च को तांत्रिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। पुलिस ने पीड़िता के घर से 20 मार्च को रात्रि को तांत्रिक को किया गिरफ्तार। मामला अजमेर के आदर्श नगर इलाके का है। घटना है ये, एक लड़की थाने पे भागती हुई पहुंची, जिसने एक महिला कांस्टेबल थी वहां थाने पे मौजूद, उसके साथ अपनी पूरी घटना शेयर करी। जिस घटना में उसने बताया कि एक ढोंगी तांत्रिक उसके ऊपर
कुछ जादू कर रहा है, और जिस वजह से वो उसके साथ कई बार रेप की घटनाएं कारित कर चुका है। ये ढोंगी तांत्रिक बेसिकली लोगों के परिजनों से उनके घर की समस्याओं के बारे में जान लेता है, और वो समस्याओं के बारे में जानकर उसके बाद उन लोगों को अपने कॉन्फिडेंस में लेके उनको इस तरह से अपने वश में लेता है और कहता है कि आपके घर में भूतों का कोई प्रकोप है। भूतों के प्रकोप को निकालने के लिए वो घर के जो कमज़ोर कड़ी हैं, जैसे कि छोटे बच्चे हैं, उनको ऊपर किसी का प्रकोप बताकर कि इनकी मृत्यु हो जाएगी और धीरे धीरे परिवार के सारे लोग ख़त्म हो जाएंगे, उस तरह से भयभीत कर लोग इसकी झांसे में आ जाते हैं और वो सब करने को तैयार हो जाते हैं जो ये कहता है। जनरली ये क्या करता है कि घर में जो जवान लड़कियां हैं उनको बुरी आत्माओं का घर में साया बताकर बुरी आत्माओं को बुरे तरीके से निकालने के लिए लोगों को कहता है, क्योंकि मौत का खौफ सबको होता है, उसी के खौफ के डर से लोग इसकी बातों में आ जाते हैं और इसको जो भी बाबा कहता है वो मानते जाते हैं। अजमेर विश्व जल दिवस के उपलक्ष्य में मंगलवार 22 मार्च को विभिन्न जागरूकता गतिविधियों का आयोजन किया गया। जिला विविध सेवा प्राधिकरण के सचिव श्री रामपाल जाट ने बताया कि साइकिल रैली को हरी झंडी दिखाई। विश्व जल दिवस के अवसर पर प्रातः 9:30 बजे साइकिल रैली का आयोजन किया गया। यह रैली जिला प्राधिकरण कार्यालय से कलेक्ट्रेट, जिला न्यायालय एवं पुलिस लाइन चौराहे होते हुए एडीआर सेंटर पर आकर संपन्न हुई। आज विश्व जल दिवस है और जिस प्रकार से इस धरती से पेयजल और दैनिक कामकाज के जल को जिस प्रकार से अदृश्य होता जा रहा है, प्रदूषित होता जा रहा है और विलुप्त होता जा रहा है, उसको दृश्यगत करने के लिए भूजल स्तर जो गिरता जा रहा है उसको सुधारने के लिए एक जागरूकता रैली विश्व जल दिवस के उपलक्ष्य में साइकिल रैली का आयोजन किया गया है। वैसे भी रहीमन दास जी ने कहा है कि रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, बिन पानी ना निखरे मोती मानस चून। इसलिए जल है तो कल है। ये रैली कहाँ से रूट क्या रहेगा? कहाँ से प्रारंभ हो रही है? ये रैली एडीआर भवन संयोगिता नगर से प्रारंभ। यातायात पुलिस के एडीजीपी वीके सिंह अपने निरीक्षण दौरे पर मंगलवार को अजमेर पहुंचे। यहां उन्होंने पुलिस लाइन के जवानों की परेड सलामी ली। वहीं पुलिस लाइन के जवानों में दिए जाने वाले सभी प्रशिक्षणों के बारे में भी फीडबैक लिया। निरीक्षण दौरे पर आए विभाग के एडीजी सिंह ने पुलिस लाइन में जवानों के उन प्रशिक्षणों का प्रदर्शन करके भी दिखाया। के प्रथम चरण का प्रशिक्षण का एक बैच एवं HBYC छोटे बच्चों के घर पर आधारित देखभाल से संबंधित आशाओं का प्रशिक्षण एवं स्वास्थ्य परिवार कल्याण प्रशिक्षण केंद्र अजमेर में आयोजित किया जा रहा है, जिसमें जिले की आशा सहयोगिनियां प्रशिक्षण ले रही है। साथ ही संबंधित डिस्पेंसरी, अस्पताल, संस्थान की एनएम को भी प्रशिक्षण दिया जा रहा है। प्रशिक्षण हम जो HBYC का आज हमारा तीसरा दिन है और अभी तक आपने काफ़ी कंटेंट्स पढ़ लिए हैं। HBYC के लिए मैं आपको बता रहा था कि जिस तरह से अपन 15 महीने तक के बच्चे का मैनेजमेंट करेंगे, 15 महीने तक का अपने बच्चे का जो मैनेजमेंट कर रहे हैं उसमें अपन पोषण से लेकर निमोनिया प्रबंधन तक की बात कर रहे हैं कि किस तरह से निमोनिया का प्रबंधन करने में सक्षम है। आपको प्री डोज देना बताया जाएगा कि आपको प्री डोज क्या देकर बच्चे को आपको रेफर करना है, और जब आप प्री डोज देकर से बच्चों को रेफर कर दोगी तो आप सफलतापूर्वक इसमें सक्षम हो जाओगे। यहाँ स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण प्रशिक्षण केंद्र के अंदर अभी हमारी 2 तरह की ट्रेनिंग चल रही है, और दोनों ट्रेनिंग के अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक राउंड हमारा HBYC की ट्रेनिंग का है, इसमें छोटे बच्चों की गृह आधारित देखभाल है, और दूसरी जो हमारी नवचयनित आशाएं जो निकली थी
अभी कुछ 1-1.5 महीने पहले ही उनकी, और जो हमारे राउंड वन की जो हमारी ट्रेनिंग होती है वो नवजात शिशु की घर पर देखभाल वाली ट्रेनिंग होती है। ये 2 बैच हमने चला रखे हैं। केंद्रीय कारागृह से पैरोल पर छूटे हुए बंदी के वापस नहीं आने पर उप अधीक्षक ने जेल में कराई रिपोर्ट दर्ज। थाना पुलिस ने पैरोल पर छूटे बंदी मोहन लाल उर्फ राजेश को गिरफ्तार किया, पेश कर न्यायालय में फिर उसे जेल भेजा। केंद्रीय कारागृह के उप अधीक्षक पारसमल जहांगीर ने 20 मार्च को सिविल लाइन थाने में एफआईआर दर्ज कराई, जिसमें बताया गया कि जेल से 9 फरवरी 2020 को जोधपुर हाई कोर्ट ये मामला है केंद्रीय कारागृह अजमेर से दिनांक 20/3/2022 को एफआईआर दर्ज कराई थी। केंद्रीय कारागृह के उपाधीक्षक पारसमल जी जहांगीर ने दर्ज कराई कि हमारे केंद्रीय कारागृह अजमेर से बंदी मोहनलाल उर्फ राजेश पुत्र मदन दास निवासी खेजड़ी पुलिस थाना समूहगढ़ जिला भीलवाड़ा, जो माननीय न्यायालय जोधपुर द्वारा द्वितीय पैरोल अवधि पर 30 दिन की अपने निवासी स्थान पर गया था। जो पैरोल अवधि समाप्त होने पर आना था, जिस पर वो सही समय पर उपस्थित नहीं हो पाया, जिसके संबंध में केंद्रीय कारागृह के अधिकारियों ने प्रकरण दर्ज करवाया, जिसमें मोहनदास को पुलिस थाना सिविल लाइन्स द्वारा गिरफ्तार भी किया गया है और कल दिनांक को गिरफ्तार करके माननीय न्यायालय में पेश किया, जहां से उसको वापस जेल में दाखिल कराया गया। किस मामले में बंद था ये हत्या के मामले में बंद था। अर्जुन राम SC 08 पुलिस थाना सिविल लाइन्स जिला अजमेर।